सारे जानवर शोर मचाते हैं, लेकिन सबसे ख़तरनाक जानवर खामोश होता है। वो अकेला रहता है और अकेला ही शिकार करता है। टाइगर वाहिद जानवर है जो बगैर आवाज़ के ही अपने शिकार के बिल्कुल करीब पहुंच जाता है। एक ताकतवर टाइगर एक छलांग में 30 फुट तक जा सकता है। टाइगर की धारियाँ सिर्फ इसकी खाल पर नहीं बल्कि इसकी जिल्द पर भी होती हैं। इसकी धार बहुत दूर तक यानी 3 किलोमीटर तक भी सुनी जा सकती है। यह खौफनाक और निडर जानवर होता है। खसूसियात और कुदरत की दी हुई चीज़ें टाइगर को शेर के बाद जंगल का सबसे ताकतवर जानवर बना देती हैं। तो बताओ, जंगल का बादशाह शेर ज़्यादा ताकतवर होता है या इतनी ज़्यादा कुदरती खसूसियात रखने वाला बहादुर टाइगर?